हेलो फ्रेंड्स, सीमा ब्लॉग्स में आपका स्वागत है। आज का रेसिपी है हमारा लिट्टी और चोखा। लिट्टी चोखा बनाने के लिए फ्रेंड्स आलू और टमाटर के हम चटनी बनाए हैं और सत्तू का सर्फिंग बनाएंगे, जिसमें हम सारे मसाले उसमें ऐड कर रहे हैं। और इसी तरह से फिर हम मोम दे करके आटा नमक डाल करके आटा गूँथ लेंगे और उसको भरकर हम लिट्टी कुकर में बनाएंगे फ्रेंड्स। तो ये वीडियो आपको देखने के लिए लॉन्ग वीडियो में आप ज़रूर से देखिए, उसमें हम विस्तार से सारे चीज़ को बताए हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और ये लिट्टी और चोखा खाने के बाद आप अपनों को ज़रूर से याद कीजिएगा। हम बहुत अच्छी तरह से बनाए हैं फ्रेंड्स, सबको ध्यान रखते हुए। जो बाहर रहते हैं उनको अपना घर बहुत याद आता है, तो आप इस तरह से बनाइए, आपका याद ताज़ा हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा।